बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर किचन। आज मैं आपके साथ पुरानी खांसी के इलाज के लिए एक बहुत ही मुफीद रेमेडी शेयर करूंगी। जैसा कि वेदर चेंज हो रहा है, बहुत से लोगों को खांसी नज़ला ज़ुकाम है, तो ये उसके लिए काफ़ी मुफीद रेमेडी है। इस मसले को हल करने के लिए हम आपसे तिब्बे नबवी से ली गई एक रेमेडी शेयर करेंगे। रेमेडी बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है। इसमें हमें सिर्फ 2 चीज़ों की ज़रूरत है और वो इजीली अवेलेबल हैं। इस रेमेडी को बनाने के लिए सिर्फ 2 ही चीज़ों की ज़रूरत है। नंबर 1, फिलफिल दराज। ये बहुत ही इजीली अवेलेबल है। जस्ट गो टू योर पंसार शॉप एंड आस्क फिलफिल दराज। ये देखिए जी, ये है फिलफिल दराज। ये कुछ इस तरह से होती है, लंबी स्टिक्स होती हैं और इसका टेस्ट काली मिर्च जैसा होता है। दूसरी चीज़ जो इस रेमेडी में यूज़ होगी वो है खालिस शहद। कोशिश कीजिए कि आप खालिस शहद का ही इस्तेमाल करें। अब हम इसको ग्राइंडर में अच्छे तरीके से पीस लेंगे। इसकी हम टिप्स हटा लेंगे और जो लंबी स्टिक्स होंगी उनको हम तोड़कर ग्राइंडर में डालेंगे। ये देखिए, हमने इसको बिल्कुल बारीक सा ग्राइंड कर लिया है। अब इसको बनाने का तरीका ये है कि दोनों चीज़ों को हम मिक्स करेंगे। इसके लिए मैंने 3 टीस्पून फिलफिल दराज के लिए हैं। कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि बिल्कुल आपने उतना ही नापना है, बस जस्ट एक अंदाजा है। इसके अंदर हम 3 टीस्पून हनी के ऐड कर देंगे। इसको मिक्स कर लेंगे। इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी खांसी की दवाई तैयार है। इससे आप पुरानी खांसी का भी इलाज कर सकते हैं। ये उसके लिए भी बहुत इफेक्टिव है, फ्लू के लिए भी इफेक्टिव है। ये देखिए, हमारी रेमेडी तैयार है। इसको इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि बड़ों के लिए आधा टीस्पून सुबह शाम और बच्चों के लिए आधे से भी आधा टीस्पून सुबह और शाम, यानी बच्चों के लिए हम क्वांटिटी को हाफ कर देंगे। बेस्ट रिजल्ट्स के लिए आप रात को सोने से पहले इसका इस्तेमाल करें और उसके बाद आप कुछ भी ना खाएं, तो ये बहुत ही इफेक्टिव रहेगी। अगर आपको हमारी रेमेडी से फ़ायदा हो तो आप इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि दूसरों को भी इसका फ़ायदा पहुंचे। थैंक्स फॉर वॉचिंग अवर वीडियो। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह हम अगली रेसिपी के साथ दोबारा हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।